हेलो फ्रेंड्स, चौधरी स्पोर्ट्स में आपका स्वागत है। तो आपके लिए लेकर के आ गए हैं AK-47 का फायर एडिशन बैट, जो कि देख सकते हैं प्रोफाइल डबल ब्लेड का रहने वाला है और ये बैंडिंग साथ में आएगा और हार्ड प्रेस्ड है और हार्ड टेनिस के लिए है। तो चेक कर सकते हैं, सिंगापुरी कैन हैंडल है और इसका पंच दिखाते हैं। काफ़ी लाजवाब है और हार्ड टेनिस के लिए रहने वाला है। निव्या गुरु से खेल सकते हैं। तो दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फॉलो कर लीजिएगा। थैंक यू।